आज दाल पीसते टाइम अचानक हमारी मिक्सी फूकने की वजह से बहुत मोटा नुकसान हो जाता है। तो आज सुबह हम लोग जल्दी उठ के फटाफट से अपना बिस्तर वगैरह समेटने लग जाते हैं और फिर सारे बिस्तर के कपड़े वगैरह समेटने के बाद फटाफट से हम लोग पहले तो अपना मुंह वगैरह धोते हैं और सुबह 7 बजे सूर्य देवता को प्रणाम करते हैं और मस्त सुहाने मौसम का आनंद लेते हुए अपनी साइकिल पर सवार होकर हम लोग सीधा अपने 5 नंबर वाले घर पर आ जाते हैं और फिर फटाफट से अपने चूल्हे की गैस वगैरह को जला के हम लोग आलू को गैस पे उबलने के लिए रख देते हैं और फिर अपने भल्ले की दाल को जग में करके हम लोग अपनी दाल वगैरह पीसने के लिए बैठे थे कि थोड़ी बहुत देर मिक्सी चलने के बाद अचानक हमारी मिक्सी बंद पड़ जाती है और हमारी दाल भी आधी अधूरी पीसने के लिए रह जाती है। फिर हम लोग अपनी मिक्सी को लेके सीधा मिक्सी वाले भैया के पास आ जाते हैं और यहाँ पर आके पता चलता है कि मिक्सी पर ज्यादा लोड पड़ने की वजह से हमारी मिक्सी फूक चुकी होती है और फिर मिक्सी में दूसरी मोटर डालने के लिए भैया हमारी मिक्सी को दूसरी दुकान पर ले जाते हैं और फिर लगभग आधा 1 घंटा हम लोग यहीं पर खड़े होकर मिक्सी के ठीक होने का इंतजार करने लग जाते हैं और फिर मिक्सी की ठीक होकर आते ही हम लोग फटाफट से मिक्सी को घर पर लाके दाल वगैरह पीस पास के रेडी कर देते हैं।